नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं लिवोलिन कफ सिरप के बारे में। इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें लिवोसॉल्ब्यूटामॉल 1 mg होता है। ये ऑरेंज फ्लेवर में आता है। इसे सिप्ला कंपनी द्वारा बनाया जाता है। इसके कॉस्ट के बारे में बात करें तो ये 32 रुपीज़ का 100 ml का सिरप आता है। इसके यूजेस के बारे में बात करें तो आपके बच्चे को कफ हो गया हो, आपके बच्चे को बलगम वाली खांसी हो गई हो, आप इसे यूज कर सकते हो। बेस्ट सिरप फॉर किड्स। इसके डोज के बारे में बात करें तो आपके बच्चे की उम्र 5 साल है तो आप उसे 2.5 ml सुबह, दोपहर, शाम को 3 बार दे सकते हो।